चीखने की क्या बात है? गला खराब हो जाएगा तुम्हारा। केक को पीठ से सही नहीं करोगे क्या? देखो और भाई साहब, अरे को तो गया भाई साहब। वो भाई साहब सही कर दो भाई साहब। मैकेनिक साहब कितनी देर में सही हो जाएगी ये? 1 घंटे में? अच्छा, और कितने पैसे लगेंगे? 130 की 130? 50 ठीक है, कर दो। आराम से, चोट नहीं खानी है। देखो तीन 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 आज गिनो वाला गिन गिन वाला अगेन वाला ये देखो थोड़ा। हाँ, हथौड़े से तो सही करो जल्दी से। इसका एक्सीडेंट हो गया था, साइकिल का एक्सीडेंट हो गया था। कैसे? काऊ ने टक्कर मार दी। सही कर दो आप। कैसे गला था? रोड पे जा रहे थे हम, तो काऊ आई दौड़ के, रन कर रही थी बहुत तेज, तो उसने टक्कर मार दी। तो फिर हमारी ये टूट गई साइकिल। तो आप सही कर दो प्लीज़। पूरी रेडी हो गई? अभी कुछ काम बचा है? अभी कुछ काम बचा है, कर दो फिर आप। हाँ, देखो। हाँ दिखाओ। कीले कीड़े निकाल दो। कीड़े कीड़े लग गए इसमें। ओहो, अरे मैकेनिक साहब, ये साइकिल बच तो जाएगी ना? सही हो जाएगी ना? चिमटी चाहिए? अच्छा, चिमटी से निकालोगे कीड़े? रहने दो, बाद में करवा लेंगे, अभी टाइम नहीं है। मिल गई चिमटी? चलो जल्दी कर दो, लेकिन मुझे ना जाना है, ऑफिस जाना है। कीले निकाल दी? देखो तीन वाला कीले कीले। अब कितने बड़े कीले। कितने बड़ी कीले निकाल दो फिर, एकदम सही कर दो। मनी ले लेना आप, लेकिन सही कर दो। क्या? आप सही कर दो, मनी ले लेना। मनी लेना ना। चलो ठीक हो गई ना? अभी कुछ काम बता। अरे कोई काम नहीं बचा, आप सही है, मुझे जाना भी तो है। अरे देखो ठीक है। इधर इधर डाली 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 डाली